अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे पास एक ये आया ठीक करने के लिए हाई फ्रिक्वेंसी मॉड्यूल। ये 3 फेस मॉड्यूल होता है, ठीक है। इसकी मैं स्पेसिफिकेशन आपको चेक कराता हूँ। इसकी स्पेसिफिकेशन है, ये इसकी डिटेल है, ठीक है। और देखने में ये इस तरीके से है, ठीक हो गया। ये वाला ये एक काफ़ी सारे हमारे पास आए थे ठीक होने के लिए, और ये दूसरा है वो मैंने खोला हुआ पहले से आपको वीडियो में चीज़ें बताने के लिए। एंड मैं डिटेल वीडियो आपको बना के बताता हूँ कि अगर आपके पास ये आता है ठीक होने के लिए तो वो कैसे आप उसको रिपेयर करेंगे। मोस्टली इसमें ही होता है, जब ये हमारे पास आया तो डेड था, ठीक है। ये 1 2 3 3 पीस हैं, 1 2 3 फ्यूज़ लगे हुए हैं, ठीक है। ये हमने चेंज कर दिए हैं पहले से। असल में वो पूरी वीडियो इसलिए तो लंबी हो जाती है, तो इतनी शॉर्ट कर दिए वीडियो के आपको समझाने में आसानी हो। ये फ्यूज़ थे, ठीक है। ये तीनों ये हमने चेंज कर दिए हैं, ये तीनों ओके हैं, ठीक हो गया। अच्छा, मोस्टली इसमें मसला ये आता है जब सर जाती है या कोई ना कोई इशू आता है तो इस ब्रिज ने जाना होता है। ब्रिज के साथ ये जो ब्रिज है ये वाला 3 फेस ब्रिज होता है, ठीक हो गया। और ये मॉसफेट हैं ये मॉसफेट ख़राब हो जाते हैं, ठीक हो गया। अच्छा, इसमें ये 75 ओम की रेजिस्टेंस लगी होती हैं, ये वाली। आपने फ्यूज़ लगा दिए, ब्रिज चेंज कर दिया, ये 75 ओम की रेजिस्टेंस लगी होती है यहाँ पे। अभी मैंने 68 ओम लगाई हैं, 2 3 1 2 3। ये रेजिस्टेंस 75 ओम है आपको, ठीक है। ये 3 थी, ये तीनों मैंने चेंज कर दी। इसकी ब्रिज चेंज कर दिया, मॉसफेट चेंज कर दिए। अब मॉसफेट के लिए आपने चेंज करने से पहले एक चीज़ लाजमी चेक करनी है, एंड टू एंड जो है ना आपकी बाइसिंग होनी चाहिए इन 2 पॉइंटों के ऊपर, ठीक है। इन दोनों पॉइंटों पे बाइसिंग होएगी तो आप जब नए एफईटी मॉसफेट लगाएंगे तो इनमें प्रॉब्लम नहीं आएगी और वो वर्किंग में चला जाएगा। इसलिए मैंने बहुत लंबी वीडियो नहीं की है, मैंने बिल्कुल थॉरली आपको बता दिया है कि ये अब ये मैं पूरी वीडियो बनाऊं, निकालूं, लगाऊं, सारा कुछ ये मैंने एक मुकम्मल करके रखा हुआ है तो आपको बताने के लिए। तो ये मेरी पहली वीडियो थी यूट्यूब की, तो मैंने कोशिश की है कि आपको ये जो हाई फ्रिक्वेंसी मॉड्यूल 3 फेस जो होता है उसको मैं आपको रिपेयर करने का तरीका बता दूं। इसके और भी इशू होते हैं, लेकिन जो अभी हमारे पास जो इस इशू में आया था ये ओके हो गए हैं, ये हमने ओके कर दिया हुआ है। और ये जो नेक्स्ट कोई वीडियो होगी तो उसके अंदर मैं आपको जो और कोई इशू हैं उनके साथ मैं आपको बताऊंगा।